तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं एक मोबाइल फ़ोन को इस कार में कुछ इस तरह से सेट कर रहा हूँ। और चलिए अब हम इसे एक बार रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसके कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस को यहाँ पर प्ले कर दिया हुआ है और आप यहाँ कर रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कैसे ड्रिफ्ट भी करता है। तो चलिए अब हम इसे बनाना सीख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले हम इस कार का टर्निंग मैकेनिज़्म बनाएंगे। तो चलिए अब हम उसे बनाना पहले स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने एक पेन को यहाँ पर लिया था और उसे काट करके यहाँ पर किस तरह से इसमें होल्स किए थे। आपको भी सेम उसी तरह से इसमें होल्स करने होंगे। तो फ्रेंड्स मैं इस टर्निंग मैकेनिज़्म में कुछ इस तरह के गियर मोटर का यूज़ करूँगा। आप चाहे तो एक सर्वो मोटर का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स आप हमारा यहाँ पर टर्निंग सिस्टम लगभग कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको यहाँ पर इसे एक बार चेक करके दिखा दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं रियर व्हील्स के लिए यहाँ पर कुछ इस तरह के गियर मोटर का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो कुछ इस तरह के गियर मोटर का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर इस तरह के एक रिसीवर का यूज़ करेंगे। मैंने आपको इसे पिछले वीडियो में भी इसे यूज़ किया था, तो आप वहाँ पर भी इसके बारे में डिटेल से जान सकते हैं। ये सिंपल आरसी का रिसीवर ही है। तो हम इसे यहाँ पर पीछे में फिक्स कर देंगे। और आप यहाँ पर जो वाइट वाला जो आपको वायर नज़र आ रहा है वो लेफ़्ट राइट का टर्निंग के लिए है, और यहाँ पर जो येलो वाला जो वायर है वो फॉरवर्ड बैकवर्ड के लिए है। तो फ्रेंड्स आप जब इन वायर्स को सोल्ड करिएगा तो आपको पोलैरिटी का ध्यान रखना हो कि अगर आप फॉरवर्ड का कमांड दे तो आपका मोटर फॉरवर्ड आना चाहिए, और रिवर्स का कमांड दे तो रिवर्स आना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसमें बैटरी के कनेक्शंस को कर देंगे, और उसके बाद मैं इसे आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा।